अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़ज़ल अमीन ऑटो में। गाड़ी हमारे पास मौजूद है 16 मॉडल गाड़ी है होंडा, और पुश स्टार्ट ऑटो ट्रांसमिशन गाड़ी है, और इसमें इको फीचर भी है। मिस फायरिंग का इशू आ रहा है, और जैसे ही हम गियर चेंज करते हैं तो चेंज होते वक्त गियर जो है काफ़ी ज़्यादा झटके लेती है। साइलेंसर पर से आवाज़ भी एक रिदम में नहीं है, और मिस फायरिंग का इशू है। तो अभी इसके इग्निशन कॉइल का जो हाई वोल्ट है वो भी चेक करेंगे, और अभी स्पार्क प्लग खोल रहे हैं। और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं मिस फायरिंग की, लेकिन सबसे पहले हमें ये देखना होगा जो 4 नंबर सिलेंडर है, ये आप देख सकते हैं। 4 नंबर सिलेंडर का जैसे ही स्पार्क प्लग खोला तो इसमें जो इंसुलेटर लगा होता है, जो बीच में स्पार्क प्लग का जो प्लस इलेक्ट्रोड होता है, उसके अराउंड ये रेजिस्टिव स्टोन लगा होता है, तो वो टूट चुका है, जिसकी वजह से जो है स्पार्क प्लग का जो स्पार्क है वो सिरे पे हो नहीं रहा कंबस्शन चेंबर में। उससे पहले ही ये प्लग के अंदर ही शॉर्ट सर्किट हो के, तो इसी वजह से मिस फायरिंग का इशू बना हुआ था, और गियर में झटके लेना और मिस फायरिंग का इशू। ये बाकी 3 प्लग तो बिल्कुल ओके है, लेकिन जो चौथा 4 नंबर सिलेंडर पे जो स्पार्क प्लग लगा होता है, ये आप देख सकते हैं। इसका जो इंसुलेटर है ये टूट चुका है हीट की वजह से, या कोई भी ज़्यादातर अमूमन हीट की वजह से ही होता है, ये टूट जाता है। तो इसी से मिस फायरिंग का इशू आ रहा था। और गियर चेंज होते हुए भी जो है काफ़ी दिक्कत आ रही थी। तो कार कस्टमर अभी गाड़ी में, अभी इसका स्पार्क प्लग हमने चेंज किया, और इको फीचर भी है इस गाड़ी में। तो अभी इसको ड्राइव करेंगे, स्टार्ट किया इसको। जो 4 नंबर स्पार्क प्लग था उसको हमने चेंज किया, उसी से मसला आ रहा था। और अभी साइलेंसर पे जो साउंड आना चाहिए बिल्कुल परफेक्ट, वो बिल्कुल एकदम बराबर बिल्कुल सही है, क्योंकि ज़ाहिर बात है कोई भी पेट्रोल इंजन हो, मिस फायरिंग का इशू हो, तो साइलेंसर पर से आवाज़ एक रिदम में नहीं आती, वक्फे वक्फे से वो आवाज़ आती है। अभी इसको रोड टेस्ट के लिए निकाला हुआ है गाड़ी को। इसको टेस्ट कर रहे हैं अभी, और कोई मिस फायरिंग नहीं, बिल्कुल स्मूथ जा रहा है गाड़ी, कोई इशू नहीं है। आप देख सकते हैं क्लस्टर मीटर में। और इसी प्लग से मसला आ रहा था, जो स्टोन इसका टूट चुका था। तो ये आप देख सकते हैं, अभी ड्राइव कर रहे हैं इसको। और ऑटो ट्रांसमिशन कोई भी गाड़ी हो और मिस फायरिंग का इशू हो, तो फिर गियर काफ़ी झटका लेती है, गियर तब्दील होते हुए काफ़ी झटके लेती है, जिससे जो है गियर को भी काफ़ी नुकसान पहुंचता है। तो प्लग की वजह से ये सारा मसला बना हुआ था। उसी वजह से जो इग्निशन कॉइल के जो वोल्ट हैं वो तो बिल्कुल सही है, उसमें कोई इशू नहीं। हाई वोल्ट बिल्कुल बराबर है, ना कोई लीकेज है इग्निशन कॉइल में, बस सिर्फ प्लग से ही इशू आ रहा था। तो ऑटो से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ, ताकि और दोस्त भी इससे मुस्तफ़ीद हो। तो बस यही था मिस फायरिंग का, जो कि